हाल ही में कैटरीना कैफ को मैरी क्रिसमस के प्रीमियर के दौरान स्पॉट किया गया है। वहीं दूसरी और उनको मॉर्निंग में एयरपोर्ट पे स्पॉट किया गया है, जहां पर वो बिल्कुल कैजुअल लुक में नजर आई और उन्होंने ब्लैक कलर का गॉगल वियर किया हुआ था। वहीं दूसरी ओर सारा को जाह्नवी के बॉयफ्रेंड शिखर के साथ स्पॉट किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दोनों बेस्ट फ्रेंड्स बन गए हैं और ये दोनों साथ में पार्टी करते हुए नजर आए हैं। आप लोग बताइएगा कि आपकी इस पर क्या राय है। वह और दीपिका पादुकोण अपना बर्थडे भी सेलिब्रेट कर रही हैं। आज दीपिका पादुकोण का बर्थडे था, इसलिए वो इन